Yes, so now I'm going to start your technical snap Yes, sir. for IOCL interview, correct? And Yes. you are strength of material. So first of all, you just define how strength of material, correct? How to define strength of material, correct? Yes, The sir. subject is strength of material. I'm not asking material ki strength define, correct? You just define strength of material subject. Sir, basically, strength of material can be easily explained is for a particular element how much stress is required or how much stress it is capable of taking, so Okay. that it doesn't break into pieces. How much stress a particular material can take. I'm not asking the material strength. I'm asking how to define strength of material subject or mechanics of material subject. As a subject means I have to name the chapters or something like that, or what is the basic understanding from that subject? मतलब अगर आपको बोले कि एक लाइन में इस सब्जेक्ट को डिफाइन करना है स्ट्रेंथ ऑफ हाँ मटेरियल को, हाँ तो कैसे डिफाइन करोगे? सर, इसको डिफाइन करने के लिए कह सकते हैं कि सेकंड से फ्रेम कर रहा हूँ। किसी मटेरियल को किसी मटेरियल पे कितना फोर्स या फिर कितना स्ट्रेस लगाया जा सकता है ताकि वो टूटे ना, या फिर उसका या फिर वो मटेरियल अपन रेगुलर यूज के लिए इस्तेमाल कर सकें। Okay, just leave it. And can you tell me what is the objective of this subject? Sir, the objective of the subject is to calculate the movements and forces within of a material in different circumstances. अपन इस सब्जेक्ट के थ्रू टॉर्शन कैलकुलेट कर सकते हैं, मूवमेंट कैलकुलेट कर सकते हैं, shear कैलकुलेट कर सकते हैं। Okay, so next, how you define strength? Strength of a material. Yes. Strength. Strength of a material can be defined as the amount of force it can take, or amount of tension or compression it can take. Okay. And how you define stress? So stress can be defined as, so basically there are two types of stress: normal stress and shear stress. Normal stress can be defined as a force per unit area acting normally to the surface area, and one is shear stress, stress applied to the transverse direction of the particular stress applied along the transverse direction of a material. Okay. Anything else? Anything else? Transverse stress means shear stress, normal stress. Okay. And what do you mean by strain? So strain is change in length upon original length. There is basically two strain: longitudinal strain and lateral strain. Lateral strain is change in transverse direction upon the original direction, and longitudinal is change in longitudinal direction to the original direction. Okay. And what do you mean by Young's modulus? So basically, Young's modulus, no? So, sir, Young's modulus is a constant which has been derived using Brooks law, that is divided by stress upon strain. Stress upon strain, which provides us Young's modulus, and Young's modulus is a material property. For different material, the Young's modulus varies.
For example, the Young's modulus for steel is 2 into 10 to the power 5 megapascals. Okay. And how you define shear modulus? Sir, shear modulus is shear stress upon shear strain. And और इसका फिजिकल मीनिंग क्या है, फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है? सर फिजिकल सिग्निफिकेंस कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि अगर मैंने किसी बॉडी पे ट्रांसवर्स डायरेक्शन में फोर्स लगाया तो उस तो किसी डेल्टा थीटा के लिए किसी डेल्टा थीटा के लिए तो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ सर मैं थोड़ा. ओके, leave it. Now let's move to the properties of materials. So how you define resilience? What? How you define resilience? Resilience. Yes. सर रेजिलियंस कैसे डिफाइन कर सकते हैं? ठीक है सर, रेजिलियंस इज द रेजिलियंस सर जब अपन स्ट्रेस और स्ट्रेन की ग्राफ बनाते हैं तो रेजिलियंस इज द एरिया covered by the stress strain graph up to elastic limit. Up to elastic limit, the area covered by stress strain graph up to elastic limit is resilience. Yeah, resilience area modulus of resilience. Okay, so modulus of resilience है. Modulus of resilience है. Okay. और ये प्रॉपर्टी यूज कहाँ होती है? सर रेजिलियंस बेसिकली रियल लाइफ प्रॉब्लम्स पे रेजिलियंस का इस्तेमाल होता है. हाँ सर जैसे कि व्हीकल के सस्पेंशन सिस्टम को डिजाइन करने के लिए रेजिलियंस का इस्तेमाल किया जाता है. रेजिलियंस का इस्तेमाल जब किसी बड़े मशीन पे फाउंडेशन डिजाइन होता है तो उसके लिए रेजिलियंस का इस्तेमाल किया जाता है. बेसिकली resilience demonstrates how much can actually I'm not able to demonstrate. Okay, can you draw a stress strain curve for concrete mixture for compressive load? Stress strain curve for concrete mixture for compression load. For compression and for tension both. Okay. Stress strain curve for concrete for compression and tension. ये टेंशन हो गया और ये स्ट्रेस हो गया, ये स्ट्रेन हो गया है ना, कंप्रेशन रीजन हो गया. ठीक है. कौन से स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, कौन से कम? सर बेसिकली according to the assumption both will be same for concrete. for अच्छा concrete में सर टेंशन कम होगा और कंप्रेशन ज्यादा होगा. कंक्रीट कंप्रेशन ज्यादा ले सकता, टेंशन नहीं. और जो आपने डिफॉर्मेशन शो किया, इतना अमाउंट का स्ट्रेन प्रोड्यूस होगा क्या? क्या क्या? जो आपने स्ट्रेन शो किया है वो इतना स्ट्रेन प्रोड्यूस होगा क्या टेंशन में? नहीं सर, नहीं इतना स्ट्रेन प्रोड्यूस नहीं होगा, वो तो टूट जाएगा. सॉरी सॉरी सर. कंप्रेशन में? कंप्रेशन में सर कंप्रेशन में क्रश हो जाएगा. क्रश हो जाएगा ना? हाँ, क्रश हो जाएगा कंप्रेशन में. लेकिन इतना स्ट्रेन तो नहीं मिलेगा. इतना स्ट्रेन नहीं होगा. एक्सट्रीमली ब्रिटल मटेरियल. हाँ एक बार इसका स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व देख लेना ध्यान से, ठीक है? ठीक है सर. Okay, so next part, you just if I talk about beam, so how you define beam?
How you define beam? Sir, beam beam को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? So beam is a horizontal member along which the load is distributed for a structure. Horizontal member along which the load is being distributed. ऐसा कह सकते हैं. Whereas the column is the vertical member and the transfer of load. I'm asking beam. How you define beam? Sir, beam is horizontal member in which the loading can be done, sir. Means. Okay. Suppose if you want to design your beam under rigidity criteria, then how you proceed? Under rigidity criteria. Rigidity criteria. Mm-hmm. Okay. Actually, I don't know about that criteria. Rigidity criteria क्या हुआ? Okay. अच्छा, एक बात बताइए, आपने घरों में देखा होगा कुछ जो छत ढालते हैं तो कुछ पोर्शन बाहर निकला हुआ होता है बीम का, उसमें छज्जा बना देते हैं ना. हाँ. तो उसमें बीम को जो निकली रहती है उसको आपने देखा कभी गौर से, किस तरीके की होती है, शेप कैसा होता है? बीम को मतलब हम्म. आप लिंटल्स की बात कर रहे हैं? जो बीम एक्स्ट्रा एक ओवरहैंगिंग पार्ट बाहर निकलते हैं ना हमेशा. हाँ हाँ हाँ. सर वो कैंटिलीवर फॉर्म में होता है और उसका डेप्थ बढ़ता जाता है टुवर्ड्स द वॉल और उसका डेप्थ सबसे कम बाहर होता है. ऐसा क्यों बनाते हैं? सर बेसिकली छज्जा सर सबसे ज्यादा मोमेंट कैंटिलीवर में उसके कॉर्नर पे ही लगता है तो इसलिए हम्म. उसका डेप्थ बड़ा बना देते हैं ताकि उसका मोमेंट रेजिस्ट किया जा सके और फिर आगे जैसे जैसे अपना डिस्टेंस फ्रॉम द वॉल कम होता जाएगा वैसे वैसे मोमेंट कम होता जाएगा इसलिए उसका डेप्थ आगे जा जाके कम कर दिया जाता है. तो लीनियर ही क्यों रखा, कुछ और शेप भी तो रख सकते थे. लीनियर ही क्यों रखा? लीनियर क्यों रखा मतलब छज्जे का डायमेंशन लीनियर क्यों रखा? हाँ, जो बीम है उसकी डेप्थ जो है वो लीनियरली वेरी करती है ना. हाँ लीनियरली वेरी करती है. क्यों करती है लीनियर, पैराबोलिक क्यों नहीं हो सकता? सब पैराबोलिक करा जा सकता है वैसे मतलब गलत नहीं पैराबोलिक करना लेकिन फिर स्किल लगेगा उसको पैराबोलिक कन्वर्ट करने में इजीली कन्वर्ट इसके मतलब पीछे कुछ मैथमेटिक्स है. इसके पीछे मैथमेटिक्स. आपने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा है, बीम ऑफ यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ? बीम ऑफ यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ. नाम सुना हाँ है कभी? हाँ सर बीम ऑफ यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ सुना है. क्या होता है, हाँ बोलो. सर इसको कैसे डिफाइन करूं? सेकेंड. हाँ तो इसका मोमेंट इज इक्वल टू स्ट्रेस. ठीक है सर. बेसिकली we know by flexure criteria हम्म. that m by z is equal to sigma हम्म. the stress taken by beam where हम्म. z is bd square by 6. हम्म. Now if I'm keeping my moment as varying and stress is constant. हम्म. एक second. M is equal to bd square by 6 into sigma. Now keeping my stress constant and breadth is constant, the moment will vary according to the depth square. ये पैराबोलिक हुआ ना, हाँ लीनियर क्यों लिया? ये पैराबोलिक सर क्योंकि ब्रेड्थ अपन कांस्टेंट रखते हैं ना. आपने अभी जो लोड कंसीडर किया है, पॉइंट लोड कंसीडर किया है ना. हाँ मैंने यूडीएल कंसिडर करा है सर. यूडीएल, तो यूडीएल में तो लीनियर आएगा वेरिएशन. अगर डेप्थ को वेरी करोगे, विड्थ को कांस्टेंट रखते हैं,
रखते हुए तो लीनियर वेरिएशन आएगा। अगर डेप्थ को लीनियर वेरिएशन आएगा, डेप्थ को कांस्टेंट रखते हैं तब। देखो ये रिलेशन बनेगा 6PL² 6BL² ओवर 8 टाइम्स ऑफ BD²। ओवर 8 टाइम्स ऑफ BD², ये तो मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस हो गया। हाँ ठीक है। यूडीएल है तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट क्या आएगा यूडीएल में? डब्ल्यू डब्ल्यू एल एल स्क्वायर स्क्वायर बाय बाई डब्ल्यू एल 2 स्क्वायर आएगा। बाय। तो हाँ 8 नहीं होगा, वहां पे 2 होगा। ठीक है। सर क्यों? सिक्स 6PL² ओवर 6 स्मॉल WL² ओवर टू हाँ टाइम्स ऑफ BD², ये आएगा। हाँ 6WL² बाय 8 टाइम्स ऑफ BD²। ठीक है। और एक्स से डिस्टेंस पर अगर हम लिखेंगे तो क्या आएगा? WX² ओवर आ जाएगा BD(x²). हाँ सर WX² अभी अपॉन BDX²। फिर बराबर है, कैंसिल आउट हो गया। W6 कैंसिल आउट हो जाएगा। हाँ तो सिर्फ बच जाएगा क्या? D² इंटू X² ओवर L²। डी स्क्वायर, डी एक्स सर। हाँ सारा एक्सप्रेशन जब लिखोगे तो क्या हाँ सारा स्क्वायर स्क्वायर में रहेगा ना टर्म डी। अगर सपोज मान लो कि एट ए डिस्टेंस x पे dx डेप्थ है, हाँ तो dx² इज इक्वल टू क्या होगा? dx² इज इक्वल टू क्या? D² इंटू X² इंटू ओवर एक्स। L²। ओके सर, तो फिर पूरा dx=dx/l हो जाएगा। तो क्या आएगा? ठीक, लीनियर नहीं आएगा। लीनियर ही इसलिए आएगा। वो लीनियर बनाया, समझ गए? हाँ मैथमेटिकली प्रूवन है वो। और वो बीम ऑफ यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ के लिए वो बनाया जाता है इस तरीके का से। ठीक है सर। करेक्ट। ओके यस, तो फिर नाउ आई एम गोइंग टू कंक्लूड योर इंटरव्यू। करेक्ट। थोड़ा ओके सा सर। अभी आपको प्रिपरेशन की अभी और जरूरत है ना। हाँ जैसे ओके। मैंने आपसे पूछा हाउ टू डिफाइन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, तो आपको सिंपल से डिफाइन करना है कि इट इज अ ब्रांच ऑफ मैकेनिक्स विच डील विद द स्टडी ऑफ फोर्सेस एंड देयर इफेक्ट ऑन डिफॉर्मेबल बॉडी। ऑन डिफो। या तो आप इस तरीके से डिफाइन कर सकते थे, या इसको ऐसे डिफाइन कर सकते थे, स्टडी ऑफ इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स ऑफर्ड बाय द मटेरियल अगेंस्ट द डिफॉर्मेशन इज कॉल्ड एज स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। ओके सर। ठीक है। हम्म। फिर मैंने आपसे पूछा स्ट्रेस क्या है, स्ट्रेंथ क्या है, तो आपको स्ट्रेंथ बताना चाहिए। इट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ स्ट्रेस दैट द मटेरियल कैन विथस्टैंड विदाउट फेलियर और प्रायर टू फेलियर। मटेरियल फेल होने से पहले कितनी मैक्सिमम स्ट्रेस वैल्यू को रजिस्ट कर सकता है, दैट इज कॉल्ड स्ट्रेंथ। ओके ठीक है। सर। फिर मैंने आपसे पूछा ऑब्जेक्टिव क्या है, तो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का सिर्फ होलसेल एक ही ऑब्जेक्टिव है, टू डेवलप द रिलेशनशिप बिटवीन एक्सटर्नल अप्लाइड लोड एंड मटेरियल स्ट्रेंथ। मटेरियल क्या एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई। लगाते हैं और मटेरियल की कितनी स्ट्रेंथ है, इन दोनों के बीच में रिलेशन बनाना है। तभी ओके तो सर। हम प्रॉपर शेप एंड साइज डिसाइड कर पाएंगे। ओके सर। करेक्ट है। विद द हेल्प ऑफ डिफॉर्मेशन। ओके सर। ठीक है। और स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व के अंदर जो एरिया देता है वो मॉडुलस के फॉर्म में देता है, याद रखना हमेशा। मॉड्यूलस ऑफ रेजोनेंस। ओके सर। और यूनिट वॉल्यूम। ठीक है। हाँ ओके। और आपसे मैंने जो पूछा कि बार क्या है, तो आप बताओगे बार इज अ हॉरिजॉन्टल स्ट्रक्चरल मेंबर व्हिच इज सब्जेक्टेड टू एक्सियल लोड। वैसे मैंने आपसे बीम पूछा तो आप बीम बताओ, इट इज अ हॉरिजॉन्टल स्ट्रक्चरल मेंबर व्हिच इज सब्जेक्टेड टू ट्रांसवर्स लोड। ट्रांसफर फ्लो। ओके सर। दैट इज कॉल्ड एज बीम। कॉलम क्या है? इट इज अ वर्टिकल स्ट्रक्चरल मेंबर व्हिच इज सब्जेक्टेड टू कंप्रेसिव लोड, एक्सियल कंप्रेसिव लोड। दैट ओके इज सर। कॉल्ड कॉलम। तो ये बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है जो आप आसानी से बता के इजिली आप मार्क्स ग्रैब कर सकते हो। ठीक है। ठीक सर। ठीक है सर। समझ में आया कि नहीं? यस सर। तो थोड़ा यहाँ पे स्टेक नहीं होना है, इन सब छोटी छोटी बातों इनको आपको अच्छे से डिफाइन करना आना चाहिए। ओके यंग्स सर। मॉडल से अगर आपको डिफाइन करना है तो बोलो यंग्स मॉडल इज नथिंग बट इट इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ स्ट्रेस रिक्वायर्ड टू गेट यूनिट स्ट्रेन को ऑपरेट करने के लिए कितना स्ट्रेस अप्लाई करना पड़ेगा। सर यंग्स मॉड्यूलस फॉर। कॉल्ड एज यंग्स मॉडल्स। ओके सर। और जितना ज्यादा स्ट्रेस अप्लाई करना पड़ेगा उस मटेरियल उतना ही ज्यादा क्या होगा? उसका मॉड्यूलस इलास्टिक, होगा। इलास्टिक होगा। करेक्ट है। हाइयर द यस। यंग्स मॉडल हायर विल बी द इलास्टिसिटी। यस सर। करेक्ट। तो कुछ इस तरीके से आंसर करना है। ठीक है। तो थोड़ा सा एक बार प्रिपरेशन करो, और कुछ यस सर। आप अभी डिफाइन नहीं कर पा रहे हो ओके तो सर। उसको एक बार और रीड करो और उसको डिफाइन करने की कोशिश करो। ओके सर। ठीक है। क्योंकि आपसे डायरेक्ट डेफिनेशन पूछेगा वहां पे,
IOCL वगैरह इंटरव्यू में मेनली HR इंटरव्यू होता है, टेक्निकल इंटरव्यू तो सिर्फ नाम मात्र का होता है। चलो, ऑल द बेस्ट। यस सर।